अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। बेबी नॉल सिरप जो बच्चों के लिए खुश्क खांसी को ख़त्म करने के लिए बहुत मुफीद है। हनी फ्लेवर में वो तमाम बच्चे जिन्हें स्पेशली रात के औकात में खांसी आती है या सारा दिन खांसी आती है, खांसी तंग करती है, तो व्यूअर्स उन तमाम बच्चों को डॉक्टर्स बेबी नॉल सिरप का इस्तेमाल खुश्क खांसी को ख़त्म करने के लिए कराते हैं। व्यूअर्स ये एक बहुत ही अच्छा सिरप है बच्चों के लिए खांसी को ख़त्म करने के लिए। यह सिरप आपको और अच्छे और बड़े मेडिकल स्टोर्स फार्मेसी से बआसानी मिल जाएगा और इसकी कीमत भी इंतहाई मुनासिब सिर्फ 70 रुपये है।